गुड मॉर्निंग एवरीवन। गुड मॉर्निंग। आज बहुत खुशी का दिन है कि आज 21वीं गाड़ी आ रही है हमारी डाउन लाइन की। उस लेडी की जिसमें वो पेशेंस है, जो उन्होंने चाहा और करके दिखाया, और वो अभी लास्ट फरवरी में फॉरेन ट्रिप होके आई है और आज उनकी कार फंड से आज उन्होंने गाड़ी बेलिनो अचीव की है। अपने बारे में बोले। थैंक यू वेस्टेज, थैंक यू। सबसे पहले मैं थैंक्स बोलना चाहूँगी गौतम बाली सर, दीपक सूद सर एंड कमर सर को, जिन्होंने हमें हाउस वाइफ्स को इतना यूनिक प्लेटफॉर्म दिया, इतना पावरफुल कि हम अपने ड्रीम्स जहाँ से पूरे कर सके। और जो यहाँ पर आने के बाद गोल सेट करता है उसके ड्रीम्स ज़रूर पूरे होते हैं। मैं यहाँ पर आई थी अपने हमारे ग्रेट अपलाइन है योगिंदर सर, जो है मुझे यहाँ लेकर आए थे और उन्हीं की सपोर्ट की वजह से हम यहाँ तक पहुँचे हैं। लता मैम, प्रवीण सर, जो पूरा सपोर्टिंग सिस्टम है यहाँ का बहुत अच्छा है और उन्होंने ड्रीम्स जगाए। तो मैंने आते ही यहाँ पे 2 ड्रीम सेट किए थे। फॉरेन ट्रिप, मुझे घूमना बहुत पसंद है कि, और एक सेकंड मैं अपनी कार लूँगी, तो मेरे दोनों ड्रीम यहाँ से पूरे हुए, वो भी 2 साल में। तो मैं ये मानती हूँ कि कोई भी ये ड्रीम पूरे कर सकता है यहाँ आकर, लेकिन थोड़ा सा डेडिकेशन और टीम वर्क और थोड़ा सा पॉजिटिव अगर आप अपनी थिंकिंग रखेंगे तो आप कुछ भी कर सकते हैं। सोचने की हिम्मत तो करो। yes. आप कुछ भी कर सकते हैं। थैंक यू, विश यू वेल्थ। चलिए अब हम कार को देखना चाहेंगे, आखिर वो कौन सी कार है। और ये आप देख सकते हैं ब्रांड न्यू मारुति बलेनो। हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। निकल पड़े हैं नई मंजिल की ओर। ये तो एक पन्ना है, अभी तो पूरी किताब बाकी है। शुरुआत हो चुकी है। Yes. फोटोज क्लिक करवा लो। एक के बाद एक गाड़ियां आनी बाकी है। थैंक यू, थैंक यू। एक बार प्लीज फोटो।